नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल द कपल ऑफ चंबल में। आज मैं आप लोगों के सामने वेपोराइजर यूज करने का तरीका शेयर करने जा रहा हूं। मैं भी कुछ दिन से लो फील कर रहा हूं, तो ये स्टीम वगैरह मुझे डॉक्टर ने सजेस्ट की है, तो मैं एक वेपोराइजर लाया हूं मार्केट से जो इजीली अवेलेबल होता है। और ये वीडियो कोई प्रमोशन और कोई ब्रांड को सपोर्ट करने के लिए नहीं बना रहा हूँ। ये केवल मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपको शेयर करने जा रहा हूँ कि मैं किस तरीके से ये वेपोराइजर का यूज करता हूँ। तो उसके कुछ इक्विपमेंट्स साथ में आते हैं और हाउ टू यूज और क्या क्या इसमें करना चाहिए, कौन सा पानी डालना है, क्या कैप्सूल है, अगर कैप्सूल नहीं है आपके पास तो क्या डालना है, वो सब चीजें मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए और वीडियो देखने के बाद मुझे बताएं जरूर कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा या नहीं लगा। कुछ इस तरह का आपको ये डिवाइस मिलेगा। ये है कंटेनर जिसमें हम पानी भरते हैं और ये इसका हीटर है जिसका मेन प्लग ये है, स्विच इसमें लगा देंगे। और इसके साथ आपको मिलता है ये नोजल है, ये डायरेक्ट नाक में लगाने के लिए है। इस तरह से जिसको जुकाम खांसी इस टाइप की कोई बीमारी हो, डायरेक्ट नाक में इनहेल कर सकता है। और ये है छोटा सा इक्विपमेंट है, डायरेक्ट पॉइंट स्प्रे, पॉइंट वेपर लेने के लिए है। डायरेक्ट इसमें से देखो दो स्प्रे निकलेंगी इसमें से नोजल से, किसी में एक भी आ सकती है। डायरेक्ट स्प्रे लेने के लिए ये, और ये पूरा आपका फेस को वेपोराइज करने के लिए है। इसमें आपका फेस इजीली ढक सकता है इस तरह से। तो फेशियल्स ज्यादातर लोग फेशियल्स के लिए यूज करते हैं और अपने चेहरे को स्टीम देने के लिए यूज करते हैं। तो ये दोनों चीजें हमारे लिए ज्यादा कारगर साबित करेंगी। तो ये जो कंटेनर आप देख रहे हैं इसमें दो इंडिकेशंस हैं, एक मिनिमम और एक मैक्सिमम। तो इससे ऊपर तक पानी नहीं भरना है हमको। और हाँ, ध्यान रहे हमें टैप वाटर यूज करना है, आरओ का पानी बिल्कुल यूज नहीं करना। तो देखिए ये टैप वाटर में इसमें फिल कर रहा हूं। और अगर आप बीमार नहीं है तो जनरली इसको डायरेक्ट यूज कर सकते हैं पानी को। अगर आप बीमार हैं तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार ये कैप्सूल्स आते हैं मार्केट में मेडिकल शॉप पे। सिप्ला कंपनी का है मेरा ये, कैम्फर और यूकेलिप्टस और लौंग वगैरह इसमें चीजें हैं। तो ये जो कैप्सूल को ये इस तरह का कुछ कैप्सूल रहेगा और इसका जो पैकेट है वो इस तरह का है। ये काट के हम इसमें निचोड़ देंगे, स्क्वीज करना है इसको। देखिए ये और ये पूरा निचोड़ने के बाद इसको हम फेंक देंगे। और जो इसका हीटर है, हीटर वाला पार्ट है, इसको हम इससे टाइट कर देंगे और प्लग इन कर देंगे इसको। और ये कुछ 10-20 सेकंड्स में स्टार्ट हो जाएगा। देखते हैं अभी। देखिए स्टार्ट हो चुका है, इसमें से स्टीम निकलना चालू हो गई है। और जो मैंने इसमें कैप्सूल डाला, अगर आपके पास अवेलेबल ना हो कैप्सूल तो विक्स वेपर भी इसमें मिक्स कर सकते हैं। बेसिकली जो फॉर्मूला है कपूर, लौंग, टर्पीन ऑयल, एक दो चीजें और है मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं है। उसी फॉर्मूले पे ये जो जुकाम बलगम खांसी के लिए काम करती है। तो ये स्टीम चालू हो गई इसमें से। तो ये है नोजल वाली, नाक वाली है ये। इसको देखते हैं लगा के। ये लग गई ऐसे और इस तरह से स्टीम लेनी है। ये तो नोजल की हो गई। अगर आपको नोजल में ज्यादा गर्म लगता है ना, क्योंकि हीट इसकी डायरेक्ट नाक पे पड़ती है, तो आप नोजल की इंस्टेड ऑफ नोजल यू कैन यूज द होल फेस लाइक दिस। और इसमें आप अपना चेहरा इस तरह से रख सकते हैं। इससे आपको नाक और पूरे मुंह में पूरा स्टीम जाएगी। कुछ देर तक आपको इसमें भी थोड़ा सा हीट ज्यादा लगे तो आप ज्यादा देर तक यूज ना करें। और जो हीटर्स ये जो होते हैं ना बहुत जल्दी हीट भी कर जाते हैं, तो पैनिक मत करिए।
आप इसको 5 से 10 मिनट लेने के बाद स्विच ऑफ करके फिर से स्विच ऑन कर लीजिए। बहुत राहत मिलेगी और ये बहुत जरूरी है इस समय स्टीम लेना, क्योंकि आजकल वायरल भी चल रहा है और कोविड के पेशेंट्स कोविड भी बहुत ज्यादा फैल रहा है, कोविड के पेशेंट्स भी बहुत हो गए हैं, तो बहुत जरूरी है। मेरी भी तबीयत डाउन थी तो मैंने भी अपना कोविड का सैंपल और ब्लड सैंपल कल भेजा है। तो ब्लड की रिपोर्ट तो आ गई है, उसमें मलेरिया, टाइफाइड, सीबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन और प्लेटलेट्स सब नॉर्मल है। मलेरिया, टाइफाइड भी नॉर्मल है। कोविड की रिपोर्ट आजकल लेट आ रही है, तो गैस करता हूँ कि आज रात में या कल सुबह तक कोविड की रिपोर्ट भी आ जाएगी। जैसे ही आएगी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, तो जरूर बताइएगा ये मेरा ट्यूटोरियल ये वेपोराइजर का आपको कैसा लगा। वेट करूंगा मैं आपके कमेंट्स का। प्लीज सब्सक्राइब भी करना मेरे चैनल को। थैंक यू।